सैमसंग का A30 है, इसमें FRP लगी, अनलॉक करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। पहले वाईफाई कनेक्ट कर लेना है, किसी भी वाईफाई पे क्लिक करना है आपको, सेटिंग पे क्लिक करना है, कीपैड एंड फीडबैक पे क्लिक करना है, आंसर एंड कॉलिंग पे क्लिक करना है आपको। आंसर ऑटोमेटिक को ऑन कर लेना आपको, अगर ऑन है आपके में तो देन क्लिक करना है आपको इस पर। सेम टाइम पे आपको क्लिक करना है। दोबारा जाएंगे, ऐप इन्फो पे क्लिक करेंगे, सेटिंग पे क्लिक करेंगे, ब्लॉक नंबर पे क्लिक करेंगे, कॉन्टैक्ट में जाएंगे, सैमसंग हेल्पफुल पे दबाए रखेंगे, मैसेज के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको लिखना है यार खेलने वाले थे ना, ये तो 20 वाले थम दो youtube.com सर्च लिखना है और सेंड कर देना आपको। देन इस पर आपको क्लिक करना है। ये हम आप पहुँच चुके हैं यूट्यूब में। क्लिक करेंगे, सेटिंग पे क्लिक करना है, अबाउट, यहाँ पे आपको सर्च करना है वैन रोम वैनोम बाईपास लिखना है, सर्च कर लेना है। फर्स्ट इंटरफेस पे आपको क्लिक करना है, नीचे आना, 8.9.10 वर्जन का APK आपको डाउनलोड करना है। ओपन करना है आपको, इंस्टॉल कर लेना है इसे आपको। सबसे पहले आपको गूगल अकाउंट मैनेजर इंस्टॉल करना है। ये हमारा ऐप नॉट इंस्टॉल हुआ, ये हमारा सपोर्ट नहीं ले रहा। डन करेंगे, बैक आएंगे, आपको डाउनलोड करना है वैनोम FRP वैनोम APK। इसके बाद आपको डाउनलोड करना है एपेक्स लॉन्चर। सबसे पहले आपको वैनोम इंस्टॉल कर लेना है, नेक्स्ट करना है, इंस्टॉल करना है, इंस्टॉल करना है। डन कर देना आपको। उसके बाद एपेक्स लॉन्चर इंस्टॉल करना आपको। अभी हमारा डाउनलोड नहीं हुआ है। ये हमारा एपेक्स लॉन्चर डाउनलोड हो चुका है। एपेक्स लॉन्चर इंस्टॉल करेंगे अब। ओपन कर लेना आपको। नीचे आएंगे, सेटिंग पे क्लिक करेंगे, नीचे आएंगे, गवर्नमेंट एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करेंगे, अदर सिक्योरिटी सेटिंग पे क्लिक करेंगे, डिवाइस एडमिनिस्टर पे क्लिक करेंगे, डिसएक्टिवेट कर देंगे डिस एडमिनिस्टर को। बैक आएंगे, बैक आना है आपको, ऐप्स में जाना है आपको, नीचे आएंगे, गूगल प्ले सर्विस पे क्लिक करेंगे, डिसेबल कर देंगे, बैक आएंगे,
अकाउंट पे क्लिक करेंगे, ऐड अकाउंट करेंगे गूगल। यहाँ पे आपको जीमेल आईडी डालनी है जो आपके पास ऑलरेडी बनी हो, जिसका आईडी पासवर्ड आपको याद हो। चलिए डाल लेते हैं। हमारा जीमेल आईडी ऐड कर चुके हैं, आगे बढ़ाएंगे, पासवर्ड डालेंगे यहाँ। ये हमने पासवर्ड डाल दिया है, आगे बढ़ाएंगे। ये हमारी जीमेल आईडी ऐड हो गई है। बैक आएंगे, ये देख सकते हैं आप हमारी जीमेल आईडी ऐड हो चुकी है। बैक आएंगे, दोबारा ऐप्स में क्लिक करेंगे, नीचे जाएंगे, गूगल प्ले सर्विस पे क्लिक करेंगे, ऐसे दोबारा एनेबल कर देंगे सिंपली। इसके बाद आपको रिस्टार्ट कर देना है फ़ोन। ये हमारा ओपन हो चुका है। चलिए आगे बढ़ाते हैं। क्या हमारा हटा नहीं हटा, मेरा आगे बढ़ाएंगे, गाना बनाएंगे, छोड़ तो भाई नीचे उतरता तभी, नीचे उतरता तभी ना। ये देख सकते हैं हमारी जीमेल आईडी आ चुकी है जो ऐड हमने की थी। नेक्स्ट बढ़ाएंगे, दिखा दो क्या बोल रहा हूँ, डोंट रिस्टोर। क्या लिखा हुआ है कि हम इस लड़के के रन की कुछ नहीं मिलेगा यार, सीधे खाता मिल जाएगा। भागेगा, मारूंगा कान पे। स्किप क्लिक करेंगे, फिनिश। ये हमारा लॉक हट चुका है। आपको मॉडल दिखा देते हैं। ये हमारा सैमसंग का 830 है, एंड्रॉयड वर्जन 9 है हमारा। ओके।